Okay, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. So this is the continuation of the lectures on the 8086 microprocessor architecture. What is microprocessor? Exactly, where we have all the parts of a processor in a, you should be telling me now, why are you? So isme kya dikha apne is diagram mein? Tell me about this diagram. So how many buses we have? We have three buses. Like, so what is the job of the control bus? It tells us whether to read or write or whatever we have to do. We have to fetch, kya bhi write karna hai, kya karna hai. And address bus do what? Exactly. It selects that port or selects that memory location where from you need to get that data. And data bus actually then writes or reads. Okay, what the size of buses? Exactly, address bus is 20. Address bus is what? And data bus is 16. Right. Yes, sir. Okay. So on a single chip we have, and we know these things. You will read them. Okay. You have to add up to this slide. I told you to add up more probably these the microprocessors in it. Okay, then we said we have a two parts in our processor, bus interface unit. And in bus interface unit, okay, we have mainly how many registers? Four or five registers, because IP is also there. What is the four registers? What is the need of four registers? Because we have segments, not sectors, segments, because we have four segments in our memory, because you have four segments in our memory. So depending on that, we need to actually have base address of it. Okay, what is the length of these? Name the segment registers. He will only say. Yes. Abdon or code segment. These are segments in RAM. और उन्हीं के base address को store करने के लिए मेरे पास extra segment register, code segment and so on. And then there is an instruction pointer which stores the address of the next instruction. आप बताओ मुझे, what is this? This one. It's a prefetch queue. How what's the length of it? It's a one byte, right? It's a one byte. Nice. It's a one. It stores 6 bytes. What of our of the instructions? Not data, but the actually the code. What are the code we have? The program we have. Okay. And then there's a control bus and this circuitry. What is this circuitry doing? This is a logical circuitry. What will it do? It calculates the physical address. You understand today how to calculate the physical address? Okay. Because there is a there is a logical address, there's a physical address. Why? We will see that in a while. But tell me one thing, there is an execution unit. So processor has two types, two parts. One is a bus interface unit, another is a Mursal will tell us why we need two parts. So while we are executing this instruction, in the same time we are fetching other instructions, and that thing is technically called a pipeline. That's called a pipeline. Okay, and we have here some registers. Okay, like I said, we have the AX, BX, CX and DX registers, right? Okay, like these. Here we have AX, BX, CX and DX registers. Okay, these are general purpose registers. What is the AX called? Accumulator. What is the length of it? 16 again. But we can use them as 1 byte also. We can use the byte also or a full 16 bits. Right? And then we have a stack pointer, base pointer, source index, and destination index. We'll understand what is their requirement and all later on. You get it?
Then there is an arithmetical ALU also in it, which will do the job of execution. ALU to chahiye chahiye. There's a flags also and operand or registers where we put the operands. A, B, jo for example, multiply karenge us A or B ko wahan pe rakhenge. Or logical unit, for example, or ALU karega multiplier unit ko select or multiply karke dega. And flags, there are 16 bit in length, and we have different flags. We'll see them later on in the slide. We have a slide for that also. Okay. So this is the bus interface unit, and we know about it now because it fetch, you know, it does that fetch cycle. Okay. It calculating the physical address of the next instruction, fetching the instruction, reading writing data map to the IO port. So jo bhi input output karne ka hai, wo sara aapka bus interface unit karega. For example, आपका ऑफिस है यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं लेकिन बाहर से हमें जैसे स्टूडेंट्स को मैसेजेस भेजनी है स्टूडेंट्स को सिलेबस देना है बहुत मार्क्स देने हैं वो सारा ऑफिस करना है सो टू पार्ट्स हमारे पास है एक हमारे पास है जो एकेडमिक्स पे काम कर रहा है और दूसरा है जो ऑफिस वर्क कर रहा है क्योंकि दोनों चीजें कर रही है ठीक है ना सो इसी तरीके से यहाँ पर भी है हमारे पास एक इंस्ट्रक्शन क्यू है इंस्ट्रक्शन व्हाट इज योर नेम बेटा वजाहत आई विल बी आस्किंग यू नो देयर बट मुझे याद नहीं हो जाए नेम्स सो डोंट माइंड इट सो वजाहत हम कहते हैं कि इंस्ट्रक्शन क्यू क्या ये बस इंटरफेस यूनिट में है या ये एग्जीक्यूशन यूनिट में ये बस बीआईयू में ये कहां पे है बस इंटरफेस यूनिट में है और इसकी दो चीजें इसमें होंगी एक तो ये क्या होंगी 16 बिट्स नो It's not 16 bit. It's only 8 bit. It's a 1 byte. It's a 1 byte long one. 6 bytes total. Lekin ek ki length kitni hai? 1 byte. And it's a queue. Why queue? Because first in, first out. So this is used to store information in byte form well, with the underlying queue data structure. Okay. What are the advantages and all? You can understand because fetch hum fetch karke rakhenge to time waste nahi hoga to ye to pata hi hai hai na then there are segment registers okay ek baat yahan pe important hai ki jo memory hai na jo 8086 ki jo memory hai wo bhi byte long hai 1 byte 8 bits only theek hai ye 8 bits ki iski length hai 16 bit nahi hai 8 bit theek hai jo memory hai wo bhi 8 bit ki hai okay 1 byte long. Okay. लेकिन जो हम fetch करते हैं जो हम क्या करते हैं data जो हम fetch करेंगे that 16 bytes हम कर सकते हैं fetch at a time. Memory की जो width है वो 80 है okay 1 byte. लेकिन जो हम fetch करेंगे हम 16 कर सकते हैं because हमारी data जो bus है वो 16 bit है उसके ऊपर वो 16 bits एक साथ ला सकती है ना तो यानी कि हम मेमोरी के दो वर्ड्स एक साथ ला सकते हैं ठीक है ना क्योंकि अगर ये वाला 8 बिट है ठीक है ना तो दूसरा भी 8 बिट है मैं इन दोनों को उठा के एक साथ लगा सकता हूँ किस पे बस पे डेटा बस पे वो 16 बिट की है ना बस में आ रही है जैसे फॉर एग्जाम्पल मेरे पास यहाँ बस एक बैठी है उसमें 16 की कैपेसिटी है 16 सीटें हैं इस क्लास में 8 ही बच्चे हैं दूसरे क्लास में 8 ही बच्चे हैं मैं दोनों क्लास को उठा के बस में ले सकता हूँ अगर मुझे एक ही क्लास का वो भी कर सकता हूँ लेकिन मैक्सिमम मैं दोनों क्लास को उठा सकता हूँ क्योंकि मेरे पास लेकिन एक चीज याद रखना है कि मेमोरी 16 बिट्स की नहीं है मेमोरी इज ऑर्गेनाइज्ड एज एन 8 बाइट चंक्स ठीक है ना ओके जो सेगमेंट रजिस्टर हमारे पास होते हैं उनको हम कैलकुलेटर एड्रेस और मेमोरी लोकेशन जिसे हम बोलते हैं फिजिकल एड्रेस क्या बोलते हैं अब ये फिजिकल एड्रेस का मसला क्यों है हमारे पास क्योंकि जो हमारा एड्रेस बस है वो कितने बिट की है वो 20 बिट्स के एड्रेस बस इज 20 बिट्स ठीक है ना लेकिन जो हमारा रजिस्टर्स है जो हमारे पास कौन कौन से रजिस्टर्स हैं वो 16 बिट की रजिस्टर्स मेरे पास कौन कौन है कोड सेगमेंट रजिस्टर डेटा सेगमेंट रजिस्टर है ना आई हैव द रजिस्टर्स विच आर ओनली 16 बिट लेकिन डेटा बस कितने की है Therefore, I need to calculate that physical address. What is that? We will come to know this today perfectly. पहले ये इसका जो लिखा हुआ अब ये थोड़ा सा इससे what is the need of segmentation तो आप पढ़ सकते हो आराम से सिंपल है क्योंकि भाई grouping वगैरह होती है ना ये segment से logically आप divide करो program को वो अच्छा रहेगा और उसकी advantages क्या हैं ये आप पढ़ेंगे ठीक है ना
तो यहां आप देखें, ये आपका मेमोरी मैप है, ठीक है ना। वेयर इज दैट माउस, ऊपर चला गया है, हम रेड कलर लगा, ठीक है ना। अब यहां देखिए, ये मेमोरी आपकी, दिस वन इज द मेमोरी, और आप देख रहे हो कि मेरे पास 64K का एक मेमोरी ब्लॉक है जिसे मैं सेगमेंट कहूंगा। क्या कहूंगा? से फॉर एग्जांपल, ये एक्स्ट्रा सेगमेंट है, क्या है? अब एक्स्ट्रा सेगमेंट का ब्लॉक मेरे पास 64 का है मैक्सिमम साइज, क्योंकि मैक्सिमम सेगमेंट साइज जो हो सकता है वो 64K हो सकता है। क्यों? क्योंकि हमारी जो, ये डिपेंड करता है क्योंकि मेरी जो सेगमेंट रजिस्टर है, जो बैटरी है सेगमेंट रजिस्टर, कौन कौन से सेगमेंट रजिस्टर मेरे पास है BIU में, कोड सेगमेंट, एक्स्ट्रा सेगमेंट। अब एक्स्ट्रा सेगमेंट का जो बेस एड्रेस है, जो ये जो है बेस एड्रेस, इसका एक्स्ट्रा सेगमेंट बेस एड्रेस जो है, ये है, ये किस में होने वाला है? एक्स्ट्रा सेगमेंट रजिस्टर में, है ना, एक्स्ट्रा सेगमेंट रजिस्टर में होगा। देखिए, फर्ज कीजिए मेरे पास ऐसे हैं, अब इसका ये 64K क्यों है ये समझ लीजिए आप। ये फर्ज कीजिए मेरे पास रजिस्टर का साइज जो है ना, फर्ज करेंगे हमें कि वी आर सेइंग कि जो मेरे पास रजिस्टर का साइज है वो 3 ही बिट्स है, क्या है? सो व्हाट कैन बी द मैक्सिमम एड्रेस व्हिच कैन बी जनरेटेड बाय दीज 3? 111 कोरिस्पोंड 3 एक्चुअली -1, क्योंकि हम 0 से स्टार्ट करते हैं ना। सो इट विल स्टार्ट फ्रॉम 000 एंड मैक्सिमम इसमें पहुंच सकता है 11। सो दिस इज 0 अप टू 7, मींस 2 रेज पावर 3 मींस 8 माइनस 1 दैट इज 7। अगर 3 बिट्स है तो 2 रेज पावर 3 माइनस 1 ये मैक्सिमम एड्रेस में जनरेट कर सकता हूं। यानी कि मैक्सिमम मैं अगर मुझे जनरेट करना है मेमोरी में, तो मैं ऐसे कर सकता हूं कि ये हो गया 000 001 010 011 100 हो गया 4 1015 110 and 11। अगर मुझे 8 चाहिए, क्या चाहिए? 8वीं लोकेशन, तो वो होता है 1000। उसके बाद 4 बिट चाहिए, मेरे पास 3 ही बिट है, तो मैं इसको एड्रेस कर ही नहीं सकता, है ना। तो अगर मेरे पास सेगमेंट रजिस्टर 3 बिट्स की है, तो मैक्सिमम मेमोरी आई कैन हैव एज ए सेगमेंट विल बी ओनली 7, ठीक है ना। तो मेरी जो सेगमेंट रजिस्टर है, दैट इज, व्हाट इज द लेंथ ऑफ दैट? तो मैक्सिमम आई कैन हैव एड्रेस जनरेट इज 2 रेज पावर 16, दैट इज 64K, दैट इज व्हाट। तो अगर मेरी सेगमेंट रजिस्टर, क्योंकि इसका बेस एड्रेस जो ये एड्रेस है, बेस एड्रेस यानी कि यह शुरू होता है यहां 00 से, फॉर एग्जांपल, ठीक है, या जहां से भी शुरू हो गया, मुझे वो रखना कहां है? इस रजिस्टर में, बेस रजिस्टर में, है ना, कि जो मेरे, मैंने डिवाइड किया ना अपनी मेमोरी, क्या किया मैंने डिवाइड किया अपनी मेमोरी, ये हो गया भाई साहब कोड सेगमेंट, ये हो गया स्टैक सेगमेंट वगैरह। अब जो इसका बेस एड्रेस है वो कहां पे रखूंगा मैं? कोड सेगमेंट का, कोड सेगमेंट रजिस्टर में। इसकी जो फुल कैपेसिटी है उससे ज्यादा तो नहीं होना चाहिए ना, इसकी कैपेसिटी 16 बिट्स की है, दैट मींस द मैक्सिमम एड्रेस आई कैन जनरेट इज 64K, दैट इज व्हाई माय सेगमेंट रजिस्टर्स कैन नॉट बी मोर देन 64K। बस याद है, सो व्हाई आई कांट हैव सेगमेंट बिगर देन 64K, बिकॉज माय सेगमेंट रजिस्टर इज ओनली 16 बिट्स। अब देखो, इसका बेस एड्रेस जो है, फॉर एग्जांपल 800H है, 800 खुद है ये एक्स्ट्रा सेगमेंट, सो ये एड्रेस कहां पे होगा? इसके पीछे एच लिखा है, इसके पीछे क्या लिखा है? एच का मतलब होता है हेक्साडेसिमल, एच का मतलब क्या होता है? जो हेक्साडेसिमल होता है, एक डिजिट जो होता है वो 4 बिट्स लेता है, एक डिजिट कितना लेता है? यानी कि जो ये एक्स्ट्रा सेगमेंट आपका है, जो एक्स्ट्रा सेगमेंट आपका है, ये 8, ये लेगा 4 बिट्स, ये भी लेगा 4 बिट्स, ये भी लेगा 4, ये भी लेगा 4 × 4 = 16, यानी कि टोटल 16 बिट्स लॉन्ग है ये एड्रेस, ये पहुंचेगा आराम से मेरे रजिस्टर में जो कि 16 बिट लॉन्ग है, है ना। इससे ज्यादा मैं कर नहीं सकता क्योंकि मेरी बस कैपेसिटी नहीं है, तो मैक्सिमम आई कैन हैव इज 64K। ये बात समझ आई? सो द मैक्सिमम सेगमेंट साइज आई कैन हैव इज 64K ओनली। व्हाई? बिकॉज मेरी जो रजिस्टर बैठी है जिसमें इसका बेस एड्रेस रखना है, दैट इज 16। लेकिन जो हमारी मेमोरी होती है, क्या होती है? जो हमारी मेमोरी होती है वो 1 MB, कितनी है? अगर हम 16 बिट के हिसाब से लेंगे,
तो जितना ये एक सेगमेंट ले रहा है मेरी इतनी ही रैम सपोर्ट हो सकती है। अगर मैं डेटा बस, अगर मैं डेटा एड्रेस बस को रखूंगा 16 बिट ऑनली, क्या होगा? तो मैक्सिमम एड्रेस आई कैन जनरेट 64K, दैट मींस आई कैन हैव ओनली वन सेगमेंट। 64K एक सेगमेंट है बस, उसके बाद हमें मेमोरी सपोर्ट, लेकिन मेरी एड्रेस बस है 20, वो 1 मेगाबाइट एमबी ऑफ, बिकॉज दैट इज 2 रेज पावर 20, दैट इज 1 मेगाबाइट। अगर मेरी एड्रेस बस होती 16, द मैक्सिमम एड्रेस आई कुड जनरेट इज 2 रेज पावर 16, दैट इज 64K। That means the maximum size of RAM I could have is only 64K. ठीक है ना? But my address bus is 20 bits, so 2 raised power 20 bits will 1 megabyte. So I can have many such 64K segments now. तो बड़ी RAM है ना, जो हम पढ़ चुके हैं, इसको और पढ़ेंगे हम, ठीक है? मैं क्या बता रहा हूँ, ठीक है ना? तो that means जो मेरा address, अगर आप देखोगे यहाँ से जो मेरे RAM का address जो चल रहा है, वो 5 hexadecimal digits चल रहा है। कितना? ये देखो, 1, 2, 3, 4 और 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1 हेक्साडेसिमल बिट कितना लेता है? 4 बिट्स। 5 कितने लेंगे? 5 into 4 is 20, सो ये 20 बिट एड्रेस है। ये क्या है, पास में आ रही है? दिस इज 20 बिट एड्रेस। लेकिन जो मेरा बेस एड्रेस आप देख रहे हो वो ऑनली 16 बिट है। क्या है, पास में आ रही है? ये तो पंगा है, क्योंकि मेरी रजिस्टर जो साइज है वो 16 बिट ही है जिसमें मैं रख रहा हूं, लेकिन जनरेट करना है एड्रेस कितना? पहले ये समझेंगे सिंपल करके, आपको समझाऊंगा मैं सिंपल करके। देखो देखो मसला क्या है, मसला ऐसे है। अब डेसिमल में पहले ले लो, सिंपल या हेक्साडेसिमल में ही ले लो, लेकिन सिंपल करेंगे। मेरी रजिस्टर का साइज 2 बिट्स है, मींस 8, टोटल 8 बिट्स है, यानी कि 2 हेक्साडेसिमल डिजिट्स पहुंचेंगे इसमें। से फॉर एग्जांपल इसमें ए 2 है, ये हेक्साडेसिमल डिजिट्स है, यानी कि ये 4 लेगा, ये 4 लेगा ना, 8, दैट मींस 8 बिट है मेरे पास, ठीक है? लेकिन जो मेरी रैम है वो 12 बिट्स की एड्रेस लेती है। कितनी लेती है? यानी कि उसमें 3 डिजिट्स होंगे यहां पे, क्या होंगे? से फॉर एग्जांपल दिस इज 800, ओके, ये स्टार्ट एड्रेस है 80, और मेरा डेटा बैठा है यहां पे, फॉर एग्जांपल डेटा सेगमेंट है, क्या है ये डेटा सेगमेंट है, ये वाली रजिस्टर, इसका बेस एड्रेस क्या है? 800, और जो मेरा बंदा बैठा है ना वो यहां पे है, जो जो जिसके ऊपर मुझे काम करना है इस वक्त, ठीक है? ये डेटा सेगमेंट है, अब डेटा सेगमेंट के बेस एड्रेस है 800, कितना है, और जो मुझे डेटा इसके अंदर बैठा है वो इधर है, मानो वो 10, इसके बाद 10 लोकेशन पे है, 810 पे है, कहां पे? मेरे को चाहिए एड्रेस 810 जहां पे मेरा एरे बैठी है, उसके ऊपर मुझे काम करना है। कोई वेरिएबल एक है, जैसे फॉर ए इज इक्वल 4, मैं इस पे वो काम करना चाहता हूँ, वो यहाँ पे 810 लोकेशन पे, हेक्साडेसिमल 810 लोकेशन पे, बस समझ आ रही है? अब रजिस्टर कितने मुझे पकड़ सकती है डिजिट्स? 8 ही बिट, ये है 4 के 8, ये 12 बिट्स की है क्योंकि 3 डिजिट्स है, रैम लंबी है ना, लेकिन रजिस्टर छोटी है, रजिस्टर में 2 ही बिट पहुंच सकते हैं, हेक्साडेसिमल 2 ही, यानी कि मैं रजिस्टर में रख सकता हूं खाली 80, क्या रख सकता हूं मैं? 800 नहीं रख सकता, मैं इसमें रख सकता हूं ओनली व्हाट? 80, 800 नहीं रख सकता क्योंकि मेरे 2 ही बिट्स है ना, ये लॉजिकल एड्रेस है, ठीक है? और फिजिकल एड्रेस निकाल कर मैं देखूंगा ऑफसेट कितना है मेरे पास, 10, ऑफसेट क्या है मेरे पास, मैं क्या काम करूंगा, मैं ट्रिक करूंगा, मैं कहूंगा भाई साहब जो मेरी बेस एड्रेस है इसका बेस एड्रेस 80 है, हालांकि है लोकेशन 800, लेकिन मैं कहूंगा बेस एड्रेस कितना है 80, मैं इंप्लिसिट इसको मल्टीप्लाई बाय 10 करूंगा, इंप्लिसिट मल्टीप्लाई बाय 10, यानी कि 80 को मल्टीप्लाई बाय आप 10 करेंगे बोलेंगे ना 800, ठीक है? मैं रख रहा हूं 80 ही, मगर इंप्लिसिटली बोल रहा हूं कि भाई साहब ये 800 है, मुझे याद रखने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है कि ये 800 है, ठीक है? जब मुझे कैलकुलेट करना होगा फिजिकल एड्रेस, मेरे पास स्टोरेज है मैं स्टोर कर रहा हूं 80 ही, क्योंकि मेरी कैपेसिटी 80 की है, लेकिन जब मैं कैलकुलेट इस बच्ची का करूंगा एड्रेस,
मैं इसको 18 ही बोलूंगा, मैं इसको 18 इनटू 10 उस वक्त करूंगा जब मुझे कैलकुलेट करना होगा। 80 प्लस 10 को देखो, 18 इनटू 10 क्या को 800 प्लस करस फॉर एग्जांपल मुझे 5th लोकेशन पे, फॉर एग्जांपल मुझे 5th, तो 800 प्लस 5 करस बने ना 805 ड्रा ना, ये को फिजिकल एड्रेस जो मैंने स्टोर किया एड्रेस दैट इज लॉजिकल एड्रेस। पकड़ में आ रही है? यानी कि यहां पे जब मैं कैलकुलेट करूंगा एड्रेस, मैं इस 80 को पहले मल्टीप्लाई बाय 10h करूंगा क्योंकि दोनों हेक्साडेसिमल है ना, 10h इट विल बिकम 800h। उसके बाद मैं उसका वो 10 ऑफसेट ऐड करूंगा, व्हाट विल बी एड्रेस 810 निकल गया ना। तो अब मुझे रजिस्टर भी बड़ी करने की जरूरत, एड्रेस निकल रहा है, लेकिन रैम मैं बड़ी कर सकता हूं इस लॉजिकल टू फिजिकल एड्रेस के चक्कर से, मैं रैम बहुत बड़ी रख सकता हूं। क्योंकि वरना अगर मेरे पास जो जनाब मेरे पास जो अगर मैं रखूंगा 64K के हिसाब से, जो मेरी 16 बिट है, तो मेरी रैम खाली इतनी होने वाली है जो ये है, इससे बड़ी नहीं हो सकती, ओनली 64K। क्योंकि मेरी जो एड्रेस बस है वो 20 बिट्स की है, आई कैन हैव 2^20, दैट इज 1 MB ऑफ रैम। लेकिन पंगा अब मसला ये है कि भाई साहब मैं कैसे फिर करूंगा अपना फिजिकल एड्रेस कैसे निकालूंगा मैं, है ना। दैट इज व्हाट वी से मेमोरी सेगमेंटेशन एंड फिजिकल एड्रेस कैलकुलेशन। तो पहले मेमोरी सेगमेंटेशन होती क्या है कि वो हमने जगह छोटी जगह पर रखी है, रैम के टुकड़े किए हुए हैं, तो उसको हम सेगमेंट्स बोलते हैं वगैरह वगैरह। कौन कौन से सेगमेंट्स हैं? डेटा कोड स्टैक एंड एक्स्ट्रा सेगमेंट। आपका आज पहला दिन है, इनको दो ही क्लास भी होगी, देखो कितनी फर्क हो गई। आपको भी प्रॉपर समझ नहीं आ रहा, सिर्फ दो क्लास से इमेजिन की जो 5 क्लास 6 क्लास के बाद आएगा उनको तारे दिखेंगे, ठीक है ना, उसको नहीं समझ आएगा कुछ। ओके, अब मेमोरी सेगमेंटेशन। Now this will be easy and you go here and you learn memory segmentation proper aaj aani chahiye, ye na iska physical address calculation. Memory mein data kaise store hota hai? Byte mein, maine kaha, theek hai. Us har ek byte ka kya hoga? Koi address hoga. Ab lekin address bas kyunki kitne ki hai to address hi usi hisab se hogi, hai na. Agar aap khali teen, mere paas khali 2 bits hai, तो एड्रेस क्या होगा 00011001। इससे अगर में 20 बिट्स है, सो इट विल स्टार्ट फ्रॉम 00020 बिट्स अप टू 1111। अगर बाइनरी लेंगे या अगर हम हेक्साडेसिमल लेंगे तो 5 डिजिट लेंगे 0000 टू FFFF, क्योंकि एक बिट कितना लेगा 4 बिट्स। अगर हेक्साडेसिमल लेंगे फिर हम कहेंगे 0000 यानी कि 5 0 एंड 5 FFF। अगर हम बाइनरी की बात करेंगे तो 20 0 बिट्स अप टू 1120, है ना, जो लास्ट मेरा होगा मेमोरी का उसका होगा 1111111120 टाइम्स। या अगर हेक्साडेसिमल लेंगे तो FFFF। बस में आ गए असेंबली में। अब याद रखना जो कंप्यूटर साइंस में हम इंसान काम करता है डेसिमल में, किसमें करता है, यहाँ तीन चीजें होती है इसमें जो प्रोग्रामिंग करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है ये बात, वरना समझ नहीं आता। इसमें तीन चार चीजें हमें लगती है। हम बंदे इस्तेमाल करते हैं डेसिमल नंबर सिस्टम, क्या करते हैं, पास में आते हैं, कंप्यूटर जब उसको कैलकुलेशंस करता है वो करता है हेक्साडेसिमल नहीं, वो हेक्साडेसिमल में कैलकुलेशन करता है, किसमें, और स्टोर करता है बाइनरी में। और जब कीबोर्ड से लेता है या प्रिंट करता है वो ASCII करता है। इसके बाद में बात, आई विल नॉट, ओके इसको छोड़ दे ये, क्योंकि ये मिक्सअप हो जाएगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है सीखना वरना प्रोग्रामिंग नहीं आएगी ये वाली बात, ठीक है, मैं अलग से समझाऊंगा। फिलहाल हम हेक्साडेसिमल पे काम करते हैं, तो 20 लाइंस है तो एड्रेसिंग हमारी होगा 2 to the power 20 होगा, है ना। दैट मींस इट विल बी फ्रॉम 0005 अप टू FFF। अगर हम बाइनरी डेसिमल की बात करेंगे 020 टाइम्स अप टू 1120 टाइम्स। अब हेक्साडेसिमल की बात करेंगे, दैट्स इजी, सो दैट इज 000 अप टू FFFF। अब क्या F 1 2 3 4 5 F है ना, ये विल इट बी 20 बिट्स और 16 बिट्स, 20 bits. Why? Because single digit has, है ना? Properly समझो, जहां समझे था कोई बात नहीं, रिपीट, लेकिन मुझे पूछो। तो देखिए आप, ये हमारे पास सेगमेंट रजिस्टर्स है, कोड डेटा एंड स्टैक एंड एक्स्ट्रा, ठीक है ना। यहां से आप देखिए, ये मेरा कोड सेगमेंट है, ठीक है, कहां गया माउस, ये वाला बंदा यहां पे कोड सेगमेंट है, ये डेटा सेगमेंट 1, डेटा सेगमेंट 2। व्हाट डज इट मीन, आई कैन हैव मल्टीपल डेटा सेगमेंट्स। It depends on what's called as a memory model. It depends on what? हम programming के अंदर memory models करते हैं.
मेमोरी मॉडल हमारा स्मॉल हो सकता है, लार्ज हो सकता है, मीडियम हो सकता है, उसके बिना पे आप कह सकते हो नहीं सर आपको एक ही डेटा और एक ही कोड सेगमेंट, नहीं आप मल्टीपल रख सकते हो, दो कोड दो डेटा, एक कोड दो डेटा रख सकते हो, इट डिपेंड्स ऑन मेमोरी मॉडल, वो बाद में बात करेंगे। यानी कि फिलहाल आप याद रखें आपको आपको चार सेगमेंट्स हो सकते हैं, डेटा स्टैक एक्स्ट्रा एंड कोड, या आपको मल्टीपल डेटा मल्टीपल कोड वो भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। फर्ज कीजिए मुझे स्टैक सेगमेंट जरूरत ही नहीं है तो मैं नहीं रख सकता, जरूरत नहीं है मैं नहीं रखूंगा अपने प्रोग्राम में, मुझे स्टैक की जरूरत नहीं है, ठीक है मैं दो डेटा रखूंगा या इस तरह से, वी कैन डू दैट। अब जो ये कोड यहां पे सेगमेंट रजिस्टर है, मुझे आप ये बताएं इस डायग्राम से क्या लग रहा है आपको, इस डायग्राम से क्या लग रहा है आपको, ये जो ये है ये वाले जो यहां से है, व्हाट आर दीज सेगमेंट रजिस्टर्स, वेयर विल दीज बी, इन द बस इंटरफेस यूनिट, द सेगमेंट रजिस्टर व्हिच होल्ड द बेस एड्रेस, और ये वाले यहां से क्या है, ये मेमोरी, इसको लिखा है नीचे मेमोरी, और ये जो स्टोर कर रहे हैं यहाँ पे ये एरोज जो है ये क्या होंगे, बेस एड्रेस। फिजिकल एड्रेस के लिए ऑफसेट चाहिए क्योंकि वो इसके अंदर होगा ना, ऑफसेट कल भी मैंने समझाया था आपको जी इसका मतलब है और भी जरूरी है जी, फुट मस्ट बी चेयर। अब क्वेश्चन ये है कि अब देखिए आप क्वेश्चन ये है कि 20 बिट एड्रेस आप कैसे 60 बिट रजिस्टर से कर सकते हो, है ना, तो वही करना पड़ेगा ना, मल्टीप्लाई बाय 10 प्लस प्लस ऑफसेट करना पड़ेगा ना। ओके तो हमारे पास जो लॉजिकल एड्रेस होता है वो असल में बेस एड्रेस और ऑफसेट होता है। ओके ऑफसेट इज द डिस्प्लेसमेंट ऑफ द मेमोरी लोकेशन फ्रॉम द स्टार्टिंग लोकेशन। मैंने आपसे कहा कि हमारे पास BCA MCA क्लासेस है या MCA फर्स्ट है, पहले रोल नंबर सबको 1 to 99 फॉर एग्जाम्पल, MCA स्टार्ट फ्रॉम 100, MCA second starts from 200, okay? मैं कह रहा हूँ मेरे को चाहिए 4 MCA first का, मैं देखूँगा पहले base address क्या MCA का, वो 100 है, 100 plus 4, अब यहाँ पे हमारे पास लेकिन एक और step करना पड़ेगा, 100 into 10 plus 4 करना पड़ेगा, क्योंकि जो capacity है वो कम है, इसकी ये बच्चे ज़्यादा है, ठीक है ना? तो यहाँ पे वो करेंगे हम। तो data segment में value मेरे पास क्या होगा? For example 2 2 2 2 This is the 1 2 3 4 bits only. 4 bits means 16. लेकिन address memory में कितना होगा? होगा ना 20 bit. यानी कि अगर मेरा memory जो होगा वो होगा 2 2 2 0. लेकिन store कर रहा हूँ मैं only कितना? 5 bit implicit मुझे पता है. जब मुझे address निकालना होगा, I will append this. How? I will multiply by 10H. Or I don't multiply actually by 10H in the multiplying 10H. How we do that multiply 10H? We move इसको left shift 4 bits करेंगे. Left shift क्या करेंगे? ये खुद multiply में 4 हो जाए. ठीक है? So इसीलिए हम to convert 16 bits to 20 bit address, BIU append करता है 0H last में इसको. क्या करता है append? कैसे करेगा append? वो इसको left shift करेगा. Left shift 4 bits या multiply में 10 बोलो आप. दोनों एक ही बात है. है ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल देखे देखे फॉर एग्जाम्पल ये कितना होता है बाइनरी में, नहीं बाइनरी में ये हो गया 0, ये हो गया 1 और ये हो गया 2, दिस इज 2, बाइनरी में नहीं आती है, दिस इज 2, ठीक है। अगर मैं इसको एक साइड में चलाऊंगा इधर 1 0 0, व्हाट इज दिस, दिस 4, व्हाट आई हैव डन, I have multiplied by 2 actually. मैंने एक left shift किया, मैंने कितना किया? It is actually multiplied by 2. So अगर आपको binary को multiply by 2 करना है, आप इसको एक left shift करो, ये खुद multiply by 2 होगा। इसी तरीके से अगर आपको hexadecimal में multiply by 10 करना है, अब 4 bits क्या चलाओ इसको, ये multiply 10 हो जाएगा। So, मेरा ऑफसेट ऐसे होगा, ये मेरा बेस एड्रेस होगा, ठीक है भाई साहब, ये बेस एड्रेस असल में हो क्या रहा है, ये ऐसे है कि मेरे पास ये बेस एड्रेस है जो कि ये बेस एड्रेस है 2 2 2 0, ठीक है, और डेटा यहां पर है इस लोकेशन पे है, दैट इज 2 2 2 1 6, 2 2 2 3 6 इस लोकेशन पे है, 2 2 2 3 6 पे है ना। लेकिन रजिस्टर कितना स्टोर कर सकती है, ओनली दिस मच,
ठीक है, ये बेस, ये मेरा डेटा सेगमेंट रजिस्टर में होगा, इसको मैं मल्टीप्लाई करूंगा 10, तो क्या बनेगा ये 2220, फिर उसको ऑफसेट ऐड करूंगा कितना 016, है ना, इट विल बी लाइक दिस 2222, इसको मल्टीप्लाई करूंगा 10H करूंगा ना, दैट विल बिकम 2220, इसको ऐड करूंगा कितना मैं करूंगा 0016, दिस विल बी 6, दिस विल बी 3222, दिस विल बी फिजिकल एड्रेस एग्जैक्टली इसका निकलेगा, है ना, ओके okay? ये यही बताना है, पढ़ेंगे अब आप आराम से। तो यहां पे ये मल्टीप्लाई 10 करके है प्लस ऑफसेट, ओके, सो व्हाट इज हैपनिंग कि मेरा जो एड्रेस है लोकेशन वो असल में 22236 लोकेशन पे है, मैं बेस एड्रेस जो कि डेटा सिंक रजिस्टर में था उसको मल्टीप्लाई बाय 10 किया पहले, है ना, मल्टीप्लाई 10 या करो या लेफ्ट शिफ्ट 4 करो, वो बनेगा 22220, उसको प्लस करो आप ये ऑफसेट एंड यू विल गेट द फिजिकल एड्रेस। समझ में आ रही है, ओके okay. ये आप पढ़ेंगे फिर घर में ये चीजें, ठीक है ना, जो उसमें लिखी है। लेकिन एक चीज है कि अब मसला है कि ऑफसेट किधर रहेगा, हर रजिस्टर का अपना एक ऑफसेट रहता है, लेकिन स्पेसिफिक रजिस्टर जैसे कोड सेगमेंट, कोड सेगमेंट आप कर रहे हो उसमें कहीं पर आपको अब ये लाइन करनी है, who is pointing to the next instruction, that is IP, so what will be IP actually having, it will having the offset, it will having what, dekhiye bhai sahab jo aapka RAM hai isme ye code segment hai, kya hai, ab base address iska kiske paas hoga, code segment register mein aapne is code segment kya hoga, code lines of code hoga na, jo next instruction karni hai, ab abhi aapko ye wali instruction karni hai, That means offset from here. जे मान लीजिए ये 10th instruction, ये 10th instruction किसमें होगा? IP में, because IP is pointing to the next instruction. So code segment का offset अगर आपको देखना है, code जो add करना है उसको, it is always in where? IP, ठीक है ना? अगर data segment का आपको देखना है, it can be either BX destination index or source index. It depends on our program. We'll see that later. But you remember here right now that if you have to find the offset of data segment, that can be either BX, DI or source index. Stack segment का top हमें चाहिए ना, वही होगा ना उसका offset. That can be either stack pointer or base pointer. अब base pointer कब होगा, stack pointer कब होगा, वो code में देखेंगे हम बाद में. Extra segment का हो सकता है either BX, destination index or source index. याद रहा? Okay. अब यहाँ पे एक numerical है, ये आप करेंगे. Let me stop this and you